ने वहीं पे छोड़ दिया है ना होता। हाँ अभी बड़े हो गए ना, अब कहाँ होगा। बहुत पियोले 10-15 दिन पियोले हुए। हाँ तब कहाँ पे आए। 3 ठे और अपन 6 ठे उन्ने के पियावत रही। जब सुबह का करती रही है, जब दूध के बटूर जात रहा तो जाके बेड पर चढ़ के खोदत रही मोके। अच्छा हाँ कि चल पिया। हाँ जगावे से खोद चढ़ जाए बेड पे कूद जाए तो कहा था अरे उठो ना, उसको चीकू के दूध चुरा रहा और कब से घूम घूम खोज रही बच्चा के।